स्वीट चैनल और मैं हूं सुरभि। आजकल एयर पोल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। नॉर्थ इंडिया में तो स्मॉग की बहुत मोटी लेयर डेवलप हो गई थी। इसके कारण लोगों में एलर्जीज और लंग प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई। इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर मैं अपने इस वीडियो में आज आई हूँ। लेट्स चेक द रेमेडी। इसके लिए सबसे पहले हम एक डिकॉक्शन रेडी करेंगे। डिकॉक्शन का मतलब मैं पानी के अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट डालकर 10 मिनट तक उसे बॉईल करूँगी। इसके लिए मैंने 1 गिलास पानी लिया है। इसमें पहला इंग्रेडिएंट मैं डालूंगी ब्लैक पेपर या काली मिर्च। काली मिर्च इन्फेक्शन को फाइट करती है और हमारे ब्लड सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव करती है। इसमें मैंने 6 से 7 दाने काली मिर्च के डाले हैं। मेक श्योर योर हैंड्स आर वेरी क्लीन। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है मुलेठी या लिक्विराइस। ये एक पॉपुलर हर्बल सप्लीमेंट है जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स को क्योर करता है और ये रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को भी फाइट करता है। मैंने 1 मुलेठी इसमें ली है। अब मैं इस पानी को 10 मिनट्स तक बॉईल करूंगी। इसको 10 मिनट्स तक लो फ्लेम पे बॉईल करके इसका डिकॉक्शन रेडी करना है। हमारा डिकॉक्शन रेडी है। अभी भी इसमें मुझे 2 इंग्रेडिएंट्स डालने हैं। पहला है लाइम जूस। ये मैंने ½ टीस्पून लिया है। ये कफ के कंजेशन को क्योर करता है और खांसी में बहुत आराम देता है। नेक्स्ट और लास्ट इंग्रेडिएंट है मेरा हनी। हनी मैंने 1 टीस्पून लिया है। ये एक बहुत ही अच्छा कफ सप्रेसेंट है। ये खांसी को जल्दी से क्योर करता है और रात में सोने में भी आराम मिलता है इससे। लीजिए, हमारी रेमेडी बिल्कुल रेडी है। इसको दिन में 2 बार ट्राई करिए और इससे आपकी खांसी भी इम्प्रूव होगी और आपको बहुत आराम मिलेगा खांसी में। अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिए। आप मेरे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं एंड प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और भी अच्छे रेमेडीज़ के लिए। थैंक यू सो मच। टेक केयर। बाय बाय।